ठंड का मौसम हो या बदलते मौसम की मार खांसी और जुकाम ऐसे मेहमान हैं जो बिन बुलाए चले आते हैं। खासकर जब आप सुबह उठते हैं और गला खराश से परेशान हो, नाक बंद हो और बार बार छींकें आएं, तो दिन भर की ऊर्जा जैसे कहीं गुम हो जाती है। बहुत लोग सोचते हैं कि ये छोटी मोटी समस्या है, लेकिन अगर समय रहते ध्यान न दिया जाए तो यही मामूली सी खांसी और जुकाम ब्रोंकाइटिस या निमोनिया तक में बदल सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुछ ऐसे घरेलू उपायों की जो न सिर्फ असरदार हैं बल्कि बिना किसी साइड इफेक्ट के काम करते हैं। यह नुस्खे हमारी दादी नानी के ज़माने से चले आ रहे हैं और आज भी उतने ही कारगर हैं। तो अगर आप बार बार दवाइयों के भरोसे नहीं रहना चाहते और चाहते हैं एक प्राकृतिक समाधान, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका डॉक्टर दलजीत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, जहां हम स्वास्थ्य से जुड़ी सच्ची और असरदार जानकारियां आप तक पहुंचाते हैं, वो भी आसान भाषा में। आज हम जानेंगे खांसी और जुकाम के वो कारण जो अक्सर हमें नज़रअंदाज कर देते हैं। असल में खांसी और जुकाम सिर्फ वायरस या बैक्टीरिया के कारण ही नहीं होते, बल्कि धूल, धुआं, एलर्जी, अधिक ठंडा या अधिक गर्म खाना, रात में खुली हवा में सोना, गीले बालों के साथ बाहर जाना, ये सब भी इसके जिम्मेदार हो सकते हैं। कई बार तो इम्यूनिटी कम होने के कारण हमारा शरीर मौसम के बदलाव को सहन नहीं कर पाता। अगर हम अपने दैनिक जीवन में थोड़े बदलाव करें, जैसे गुनगुना पानी पीना, ठंडे पेय से परहेज करना और रात में गर्म कपड़े पहनकर सोना, तो ये छोटे छोटे उपाय भी बड़ी राहत दे सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी हो रही है तो एक चुटकी हल्दी को एक चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 2 बार सेवन करें। यह उपाय गले को आराम देगा और सूजन को भी कम करेगा। इसके अलावा अजवाइन को तवे पर हल्का भूनकर एक कपड़े में बांधकर सूंघना बंद नाक को खोलने में बहुत सहायक है। एक और जबरदस्त उपाय है अदरक का काढ़ा। अदरक, तुलसी, काली मिर्च और लौंग को पानी में उबालिए और छानकर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाइए। दिन में 2 बार इसका सेवन करें। खांसी की जड़ में जमा बलगम भी इससे बाहर आ जाती है। ध्यान रखें कि इस दौरान ठंडी चीज़ों से पूरी तरह परहेज रखें, जैसे आइसक्रीम, दही, कोल्ड ड्रिंक्स आदि। ये उपाय बच्चों और बड़ों दोनों के लिए सुरक्षित हैं। जुकाम के लिए भांप लेना एक बहुत ही सरल लेकिन प्रभावशाली तरीका है। एक बर्तन में पानी उबालें, उसमें थोड़ा सा विक्स या यूकेलिप्टस ऑयल डालें और सिर पर तौलिया रखकर 5 से 7 मिनट तक भांप लें। इससे नाक खुलती है और अंदर की सूजन कम होती है। दूसरा उपाय है लहसुन को सरसों के तेल में भूनकर उसका तेल हल्का गुनगुना करके छाती और तलवों पर मालिश करना। ये तरीका बच्चों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। साथ ही दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी से गरारे करना भी गले की खराश और संक्रमण को कम करता है। आप नमक और हल्दी डालकर गरारे करें, जिससे बैक्टीरिया मरते हैं और गले को राहत मिलती है। जितना हो सके आराम करें और गर्म पेय पदार्थ जैसे सूप, हर्बल टी या गर्म दूध का सेवन करें। तो दोस्तों, आज आपने जाना कि कैसे आप घर बैठे ही खांसी और जुकाम को जड़ से खत्म कर सकते हैं, वो भी बिना किसी दवा के। याद रखें, घरेलू नुस्खे तभी असर करते हैं जब आप नियमित रूप से इन्हें अपनाते हैं और अपने खान पान तथा दिनचर्या में थोड़ा अनुशासन रखते हैं। अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। कमेंट में बताएं कि कौन सा उपाय आपने आजमाया है और आपको कैसा अनुभव रहा। साथ ही ऐसे और स्वास्थ्य संबंधी टिप्स के लिए डॉक्टर दलजीत ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि आपको हमारी हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिले। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।